यहाँ पे झाड़ रहा था, यहाँ पे बकचोदी झाड़ने के बाद में मन किया बेस्टर पे जाऊँ डैम पे देखा डैम का बेस्टर फूटा पड़ा है। ठीक है, यहाँ से मन किया गया गेट पे जाकर देखा तो गेट सूखा पूरा पानी। मन हुआ बैठने का, बैठा थोड़ा देर, बैठने के बाद में दिमाग आया नीचे जाकर देखे। नीचे जाकर देखने के बाद हमें पता चला नीचे बड़ा पत्थर, गर्दन ऊपर उठाया तो पता चला काली अंधेरी रात। मन हुआ मेरा डैम के पीछे तरफ जाने का, पीछे जाकर देखा तो वाह, पुल में देखा तो कुछ नहीं। कैमरामैन को आया दिमाग खराब तो उसने दिखाया एक बड़ा छेद, देखा तो पूरी काली अंधेरी रात।